बताइए आप कहाँ से हैं? पथारी पत्थारी कहाँ पर है? दवाई के पास पड़े। डिवाई पास। और ये बात सभी कौन है तुम्हारे? ये भाई ये छोटा छोटा भाई है। सगे है ये फार्म के? सही है। अच्छा सगे, ये अच्छा भाभी है तुम्हारी। अच्छा ये बता थोड़ा सा, कमर में दर्द कितने टाइम से है इनके? 2 महीने से हो गए ना। हाँ 2 महीने। तो 2 महीने में इतना दर्द थोड़ी हो जाएगा, बेल्ट ही बांधा होगा, पहले से हल्का रहता होगा ना। 2 महीने में ऐसा थोड़ी है कि तुम्हारी कमर खराब हो जाएगी। शुरू में कितने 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 साल से? ये साल कहाँ है, मैं वजन करके खड़ी हूँ बस एकदम जब भी होगी ना। अच्छा इसी में 2 महीने में तुम्हारे दर्द होगा। ये बेल्ट खोलो, ऊपर बंद रही है अंदर बंद रही, खोल दो, कोई बात ना, खोल दो बेल्ट, खोल दो। ये बेल्ट खोलो। ये इसमें डिस्कें होती हैं वो स्लिप हो जाती हैं, और इसमें EMI वगैरह से सब पता चलती हैं। और महीने भर से बात सभी पीछे पड़ी हुई है, ऐसे ही ना बात सभी। महीने भर से होने को आगा तुम्हें भी। तुमसे बात नहीं हुई जब मैं दिल्ली आया था, अस्पताल में भर्ती हुई जब ये। अच्छा ये इसी कमर के दर्द के चक्कर में हाँ है? तो मैं जब भी तो रिपोर्ट डाली सब मैंने डॉक्टर साहब को दिखा और तुम्हारी भाभी है घुसे, तुम्हें ना मानना चाहिए इनके, क्या नाम है, ये यहाँ पे नखरे कर रही हैं। हॉस्पिटल में भर्ती भी हो जाएंगी, फिर भी तुम ठीक ना हो पाई हैं। हाँ तो सही नहीं वो हल्का फुल्का, तो जब दवा खाओगी तो आराम तो लगेगा, काय के लिए बनी हुई है दवा।